दोस्तों आदाब, मैं मोहम्मद मनीर आलम आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल पर, जिस पर दवाइयों के बारे में जानकारी दी जाती है। तो दोस्तों आज हम जानेंगे कोस्कोपिन प्लस कफ सिरप के बारे में। ये 100 ml के पैक में उपलब्ध है, जिसका कीमत 135 रुपये है। कोस्कोपिन प्लस कफ सिरप बायोलॉजिकल ई लिमिटेड द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाता है। अब हम जानेंगे कोस्कोपिन प्लस कफ सिरप का कंपोजिशन क्या है। क्लोरोफेनेरामाइन 4 मिलीग्राम और नेस्कोपाइन 15 मिलीग्राम मिला हुआ है। खांसी होने के कई कारण हो सकता है और किसी भी मौसम में खांसी हो सकता है, लेकिन खांसी ज़्यादातर बदलते मौसम में, ठंडी के मौसम में या फिर बरसात के मौसम में हो सकता है। खांसी होने का और भी कारण हो सकता है, जैसे सर्दी होकर खांसी आना, धूल से एलर्जी होकर भी खांसी हो सकता है। कभी कभी खांसी तो होती है लेकिन कफ नहीं निकलता है। कभी कभी दवा खाने के कारण सर्दी सूख कर खांसी होने लगता है, जिसे सूखा खांसी कहते हैं। इसमें कफ नहीं निकलता है और खांसने पर सीने में दर्द होता है। कभी कभी ऐसा भी देखा जाता है कि ज़रूरत से ज़्यादा कफ निकलने लगता है। ज़्यादा कफ निकलने से कमजोरी या थकान महसूस होने लगता है और फिर ज़रूरत से ज़्यादा कफ निकलना स्वास्थ्य के लिए ठीक नहीं होता है। इन सब कारणों से होने वाले खांसी के लिए कोस्कोपिन प्लस कफ सिरप बहुत उपयोगी कफ सिरप है। अब हम जानेंगे इसके डोज के बारे में। एबव 18 ईयर्स 10 ml करके दिन में 3 बार लिया जाता है। कोई भी कफ सिरप पीने के बाद साथ साथ पानी नहीं पीना चाहिए। पानी पिएं लेकिन 20 मिनट के बाद पिएं। एबव 6 ईयर 6 साल से ऊपर उम्र वालों के लिए, 6 साल से ज़्यादा उम्र वालों के लिए 5 ml करके दिन में 3 बार लिया जाता है। और छोटे बच्चे के लिए कोस्कोपिन पेडियाट्रिक कफ सिरप बाज़ार में उपलब्ध है। साइड इफ़ेक्ट: कफ सिरप लेने के बाद हल्का हल्का लेजीनेस, नींद जैसा महसूस हो सकता है। ऐसा होने पर मशीन ऑपरेट न करें, वाहन न चलाएं। सावधानियां: कोई भी दवा लेने से पहले अपने नज़दीकी डॉक्टर से सलाह जरूर लें। कोई भी मेडिसिन अल्कोहल के साथ सेवन न करें। दवा परचेज करते समय एक्सपायरी डेट जरूर देखें। दवा को बच्चों के पहुंच से दूर रखें। लिक्विड दवा लेने से पहले बोतल को अवश्य हिला लें। इस वीडियो को बनाने का मकसद है जानकारी को बढ़ाना। मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस वीडियो से अगर आपको कुछ भी जानने और सीखने को मिला है तो वीडियो औरों को शेयर करें। तो दोस्तों, थैंक यू वॉचिंग दिस वीडियो। गुड हेल्थ, हैप्पी लाइफ।